हेलो दोस्तों, मैं आपका दोस्त डॉक्टर दीपक मल्होत्रा। स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल मल्होत्रा हेल्थ केयर पर। जैसे कि दोस्तों आप लोग जानते हैं कि आजकल सर्दियां चल रही हैं। सर्दियों में लोगों को खांसी, रेशा, जुकाम, बलगम की समस्या बहुत ज़्यादा हो जाती है और जल्दी ठीक भी नहीं होती है। इसके लिए मैं आपके लिए एक आयुर्वेदिक घरेलू अपनाया हुआ एक नुस्खा लेकर आया हूँ। ये हमारे वैद्य जी हैं, बहुत पुराने, उन्होंने हमें मुझे नुस्खा दिया था, वो आपको बता रहा हूँ। मैंने भी आजमाया, अपने पेशेंट को दिया है, वो ठीक हुए हैं। इससे हाजमा भी ठीक होता है, भूख भी लगती है, खांसी, रेशा, नज़ला, जुकाम पुराना वो भी ठीक होता है। आप ये सब नोट कर सकते हैं, जिसमें है लौंग, काली मिर्च, खसखस, सफ़ेद चंदन, तगर, नीलोफर, काला जीरा, छोटी इलायची, काली अगर, दालचीनी, नागकेसर, पिपली, जटामासी, नागरमोथा, कपूर, कपूर भीमसेनी कपूर लेना आपने, जायफल, वंशलोचन और मिश्री। इन सब को आपने पीस कर मिक्स करके, इसकी मात्रा सबकी आपने 10-10 ग्राम लेनी है। 10-10 ग्राम सभी लेकर सबको पीस कर छान कर अब कांच के बर्तन में रखें। जिसको प्रॉब्लम ज़्यादा है, दिन में 3 बार आधा आधा चम्मच शहद के साथ ले सकता है। जिसको समस्या कम है वो 2 टाइम ले सकता है। ये आयुर्वेदिक नुस्खा काफ़ी बढ़िया है, पुराना आजमाया हुआ है। ऐसे और फार्मूले के लिए और मेडिसिन के लिए ज़्यादा जानकारी के लिए मेरे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करें। बाकी दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में। थैंक यू।